तो जो मेंबर्स हैं यंग डेमोक्रेट्स ऑफ पाकिस्तान स्टूडेंट और यूथ एनजीओ और आज सिस्टम 24 के नाम से आपने ये जो एक डायलॉग यहाँ पर इवेंट क्रिएट किया है और यहाँ जितने भी चाहे डिफेंस और क्लिफ्टन के कॉलेज स्कूल्स या यूनिवर्सिटी से ताल्लुक़ रखने वाले नौजवान आए हो या फेडरल भी एरिया औरंगी टाउन बल्दिया टाउन या सरजानी टाउन आ, के इलाके से आए हो तो मेरे ख्याल में मेरे लिए ऑडियंस सबसे ज़्यादा काम की है सबसे पहले तो मैं आप सबकी खदमत में अस्सलाम वालेकुम इसलिए कि मैं एन ए टू फोटी फोर से लड़ रहा हूँ जो एक बड़ा पसमानदा और बैकवर्ड इलाका है सरजानी टाउन खुदा की बस्ती और उसके मुकाबले में दूसरा एम ए टू फोर्टी वन वो टू फोर्टी फोर टू फोर्टी वन डिफेंस और क्लिफ्टन से भी मैं इलेक्शन लड़ रहा हूँ तो आपने भी कहा कि हमने ऐसे स्कूलों का कॉलेज का इम्तजाज किया तो मैं तो सबसे पहले आपको शुक्रिया अदा करूँगा कि आपने मुझे ये एडवांटेज दे दिया तो मैं भी ये कहना चाहूँगा एक ऐसा एक डिफेंस है कि एक ही सफ में खड़े हो गए डिफेंस और ऐसे एक ही सफ़ में खड़े हो गए डिफेंस और ऐसा ना, बात, ना कोई बर्गर रहा ना कोई बंद <laughs> तो सबसे पहले ये टास्क है कि आपने इनको दो जगह के लोगों को इकट्ठा करके बड़ी खूबसूरती के साथ नौ पार्टियों में तकसीम कर दिया और बाद में से कहा कि रजा भाई ने कहा कि इसमें से दो पार्टियां निकाले जो आपका ये येवान है ना मेरे ख्याल में हम सबसे पहले तो दो तीन डिमांड्स रखी हैं और दो तीन कमिटमेंट करें अपने नौजवानों के सामने अपने बेटे बेटियों के सामने कि हम अगर इलेक्शन लड़ रहे हैं हमारी अपनी पार्टीज़ हैं जमाते हैं तो मेरे ख्याल में एक अच्छा पॉइंट जो रजा भाई ने दिया उस पर नजीब अयूबी भाई उनकी जमात हम सभी मुतफिक हैं आ, लेकिन अब रजा भाई इस वक्त जहाँ पर हैं आ, क्या ये इस पोजिशन में हैं क्या नजीब अयूबी भाई इस पोजिशन में है कि सबसे पहला बिल हमें नेशनल असम्बली में और प्रोविंशियल असम्बली में इलेक्शन के बाद जो भी हुकूमत बनती है जो नेशनल असम्बली और प्रोविंशियल असम्बली में मुख्तलिफ पार्टी की पोजिशन होती है तो मेरे ख्याल एक सिरा तो हमने इस पूरी गुफ्तू में ढूंढा है कि हमारे पास वो लीडरशिप नहीं आ रही वो क्वालिटी नहीं आ रही और आपको इस तरह के यंग डेमोक्रेट्स ऑफ पाकिस्तान के फोरम बनाकर जो नेशनल लेवल की एन काम करती हैं चाहे वो ह्यूमन राइट्स कमीशन की हो चाहे वो वुमेन राइट्स कमीशन हो चाहे वो माइनॉरिटी राइट्स पे काम करें या आम पाकिस्तानियों तो के काम करें लेकिन आपको फिर डेमोक्रेसी उसकी वैल्यूज जिसमें बराबरी और मसावत है जस्टिस इंसाफ है और उसमें लेवल प्लेइंग फील्ड है कि सबको बराबर का मौका हो और सबको सियासत करने का इंतबात में हिस्सा लेने का हक होना चाहिए किसी वजह से वो सियासत में और अमल में हिस्सा लेने से ना रह जाइए फिर सारी जिम्मेदारियां स्टूडेंट के बिहार आप आपको पूरी करनी पड़े तो मेरे ख्याल में आप करारदाद भी मंजूर करें कि कोई पहला जो कानून साजी होनी चाहिए अगली असम्बली में अगर इस पाकिस्तान को आगे ले जाना है और ख़ास तौर पे एक ऐसी सिचुएशन में कि एम पाकिस्तान हो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो पी एम एल हो जमात इस्लामी हो या ए पी हो जे यू आई हो नेम पार्टी एंड पी टी आई आप देखें कि इन सबकी टॉप लीडरशिप जो है वो फाइव और सेवेंटी प्लस है तो इस तो इसका मतलब यह है कि अगर ये टॉप लीडरशिप ये कमेंट नहीं करेगी तो फिर अगर ये बात आई है कि आप ही कोई पार्टी बना ले तो फिर आपके लिए भी यह आजमाइश और इम्तहान है कि ये इस तरह के इवेंट में आप लोग आते हैं इंटरेस्ट लेते हैं लेकिन देखना यह है कि जब आपकी तालीम मुकम्मल हो जाएगी तो अपने इस फैशन को रोमांस को प्रेगमटिज के साथ मिलाने के लिए आप में से कितने लोग तैयार हैं कि अगर उन्हें अपने करियर को फॉरगो करना एज लॉन्ग एज ए स्टूडेंट एज लॉन्ग एज यू आर इंटू यूर करियर यू आर सम प्रोफेशनल सम कॉरपोरेट सेक्टर या गवर्नमेंट की जॉब आपने ले ली है और फिर आपके पास टाइम नहीं है पॉलिटिक्स चाहे सोशल मीडिया के जदीद टूल के जरिए से करें पॉलिटिक्स को आप उससे थोड़ा सा हट के एक फिजिकल देखें ये वाला इवेंट भी हम सोशल मीडिया पे कर सकते थे मैं अपने घर पे बैठा होता रजा भाई भी अपने घर पे बैठे होते नजीब लेकिन जो फिजिकल इंटर है कितना ही सोशल मीडिया आगे चला जाए लेकिन बॉडी लैंग्वेज का पूरा असेसमेंट विजन की क्लैरिटी इनोवेशन की क्लैरिटी विजन और इनोवेशन की ब्लेंडिंग और एक्सपीरियंस और जो एक फ्रेश न्यू कमर है उनकी ब्लेंडिंग, फिर तजुर्बे और बलबले की ब्लेंडिंग ये देखने के लिए तो फिर आपको अपनी पॉलिटिकल पार्टियों के मॉडल रखने होंगे चाहे पीपल्स पार्टी से हो रजा भाई आज मैं एम पी एम से हूँ और नजीब भी गए हम अगर आज ही ये आपस में भी कंपटीशन कर लें तो थोड़ी बहुत मेरी कोशिशें मेरी पार्टी में जाकर किसी हद तक बार आवर साबित हुई कि हमने कई कौमी और सूबाई असम्बली के हलकों में ऐसा इम्तजाज पैदा किया कि अगर 50, 55 और 60 ईयर के नेशनल असेंबली के हमने कैंडिडेट दिए तो आप यकीन माने कि 40 और 35 और 30 इयर्स के हमने प्रोविंशियल असेंबली के कैंडिडेट्स के लिए नाउ दिस इज अनदर वे दैट इफ पार्टीज ऑल पार्टीज हैव मेड मिस्टेक्स एंड ब्लंडर्स हमने बड़ी संगीन गलतियां की हैं लेकिन अब साठ पैंसठ और सत्तर साल की लीडरशिप क्या मजीद इसी तरह की गलतियां करने का वोट कर सकती मैं आपको बता रहा हूं अगर हम सब सियासी जमातें फेलियर हैं और हम कोई रूम क्रिएट ही नहीं कर सकते यूथ फोरम में हम के बात करते हैं तो एक बस तो चलेगी स्टेशन से ये मिस द बोट ये मिस द ट्रेन एक वन ट्रेन इज ऑलरेडी गोन अब उस ट्रेन में कितने यूथ हमने बिठाए पीपल्स पार्टी ने एम के ने जमात इस्लाम आप हम सबसे हमारा हिसाब लें आपका काम होना चाहिए कि इन सब के जो भी आपके पास कॉन्टेक्ट दे। है हम देखें कि कहीं से कोई इंप्रूवमेंट एक फॉरवर्ड लुकिंग अप्रोच है एक वे फॉरवर्ड है बहुत सारी बातें हम जनरली क्रिटिसाइज करेंगे लेकिन हम ज्यादा गुफ्तु ये करें कि क्या आपको हम सब इसी तरह हम बैठ के लिए सीट ऑक्यूपाई करके आपको अपना अपना एक भाषण दे के चले जाए या हम ये भी कहें कि हाँ रियलाइजेशन है हमसे गलतियां हुई हमारी पार्टी से गलतियां हुई हमें उसका अदराक भी हो उसका एतराफ़ भी हो उसकी शर्मिंदगी और माफी भी हो और उसके साथ साथ उसका इजाला करने का अहद भी हो तो मेरा तो में वापस जाने का जो सबसे बड़ी शर्ती वो ये थी कि हम यूथ को कितना एम्पायर करेंगे मैं चाहता था इससे ज्यादा कोटा यूथ को दिया जाता लेकिन अगर इतना भी हमने शुरू किया कि एक बंद कमरे में एक रोशनी की पहली किरण आ गई हमने एक सुराख किया है और वहां से बाहर की रोशनी आने लगी अब हम कुएं कुएं में बैठे हुए मेहनत नहीं है अगर मैं नेशनल असेंबली का इलेक्शन लड़ू तो इसी हल्के से पी एस से एक फिनटेक का आई का कंसल्टेंट है जो कि नेक्सो अमेरिकन कंपनी में काम करता है और शारिक नसीम और वो जो क्रिप्टो करेंसी है Uh, उस क्रिप्टो करेंसी क्यू पेमेंट्स क्विक पेमेंट्स इजी पेमेंट्स जो फाइनेंशियल मैनेजमेंट को आईटी से तो वो ही इज अ पर्सन फ्रॉम दैट फील्ड सो आई एम सो हैप्पी दैट एटलीस्ट माय रिटर्न बैक इनटू द पार्टी इन सम वे पेड ऑफ आई एम नॉट हंड्रेड परसेंट सेटिस्फाइड हमें सबको कहना चाहिए कि क्या राजा भाई अपनी पार्टी की जो इस वक्त एमपीयर एम एन एम ने उतारे हैं नजीब भाई हम सब मिलके कहेंगे हमें और उतारने चाहिए तो मेरे ख्याल में हमने एक आगाज किया इसी तरह माज का महबूब को आप देखें लिया और मतलब चूजा है अंडे में से निकला है इतना ताजा है इतना फ्रेश है वो वो मांग आगे लस गई इज अनदर प्रोफेशनल टेक्नोक्रेट एन इंजीनियर सेल्फ मेड पर्सन वो वो जगह से रहा है तो हमने और भी

वरना आपके आने का मेरे बोलने का फायदा नहीं वी आर एजिंग वी आर गोइंग अवे हम तो जा रहे हैं लेकिन अपनी गलतियों के भरमाना एतराब करके बता के हमारी जो लैंग्वेज थी उसमें जो वायलेंस की एक जो चीज हमारे सर पे थी इट मे बी यस टू समर एक्सटेंट परसेप्शन हो सकता है कुछ एक्सटेंट में रियलिटी भी हो सकती है इंडिविजुअल थी पार्टी की पॉलिसी थी ये मुबसरों पर छोड़ वो फैसला करें लेकिन अगर एक वे फॉरवर्ड करने के लिए मैं आपके साथ तैयार हूँ। अच्छा दिस इज वन थिंग के इन्वॉल्वमेंट ऑफ यूथ इनटू पॉलिटिक्स इज द डायर एंड एसेंशियल नीड इनटू पाकिस्तान पॉलिटिक्स और मैंने पार्टी में वापस आने के बाद मेरी पार्टी में कोई यूथ फोरम नहीं था आज तकरीबन 400 बच्चे फुल टाइम कमिटेडली उस यूथ फोरम में काम कर रहा है जिसका नाम मुतर यूथ फोरम है जो अलहमद पार्टी में वापस आने के बाद मैंने रजा <प्राणगा> भाई एन आर इज एन आर एट भाई दस तकरीर रोजाना कर रहा हूं मैं पांच वहां कर रहा हूँ पांच यहाँ कर रहा हूँ तो घर तो बैठे नहीं है मेरे बात मैं बात मैं बात है पानी आने की बात करते हो दिल जलाने की बात करते हो पानी आने की बात करते हो दिल जलाने की बात करते हो हमने चार दिन से मुंह नहीं धोया तुम नहाने की बात हो <patreon> तो, तो लोगों की बदतमीजी क्यों है बेजारी क्यों है तो लास्ट मुस्तफा कमाल टू वॉज ब्रॉड टेन करोड़ सप्लाई वॉज एडेड फारूक सत्तारेयर एडमिनिस्ट्रे फोर लोकल गो मैंने बीस करोड़ गैलन के बाद पंद्रह सालों में एक और मॉडज पैनलिस्ट सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून मिस्टर नेहा लाचमी साहब को वेलकम करते हैं ताकि कुछ विचार से स्थापित हो सके और पर भी चेंजिंग अच्छा तो मतलब पहला पॉइंट ये निकला कि स्टूडेंट्स यूनियन शुड बी रिस्टोरड एज अर्लीस्ट पॉसिबल एंड दिस शुड बी एन एस ओ एस कॉल फ्रॉम दिस फोरम वेयर साथ सिक्सटी प्लस 55 प्लस और 50 प्लस तो ये आज इस फोरम पे हमें ये मुतालबा करना चाहिए और मैं कमिट करता हूँ कि हमारा पहला नेशनल असम्बली में और सूबा असेंबली में जो बिल होगा इन शाह वो स्टूडेंट्स यूनियन की रेस्टोरेशन का होगा ताकि सिर्फ ये जबानी कलामी नहीं होना चाहिए अब टाइम नहीं हमारे पास तो पहला काम ही होना चाहिए और आपका प्रेशर और विजिलेंस हम पे लड़नी चाहिए हम जहां भी मिले आप हमारा महासभा करें हमारा घेराव करें मुझे फारूक है जो आपने कहा तो ये, तो ये पहला हो गया अच्छा दूसरा आ, पार्टियों में यूथ फोरम्स हैं और इंडक्शन हो रही है बारह 1200 बारह सौ लोगों का इंटरव्यू किया हमारे यहाँ उसमें से ढाई सौ यूथ के बच्चे भी जो थे वो भी इंटरव्यू में आए एंड आई एम सो ग्लैड कि पैंसठ जो टॉप किया जिन्होंने उनमें से सबसे ऊपर जो तेरह पोजिशन ली थी वो मुतहदा यूथ फोरम के बच्चों ने ली थी ये और खराबी की बात है कि हमारी अभी भी नेपोटिज्म भी प्रिवेल कर गई उन तेरह के तेरह बच्चों को इस बार हम टिकट नहीं दे सके आई एम वेटिंग कि मेरे यहाँ ये गलती हुई मुझे उसका अफसोस हुआ खालिद मकबूल भाई मुस्तफा कमाल भाई फारूक सत्तार

वरना क्या होगा इसको ठीक नहीं करेंगे तो कहीं आप इम्प्रेस हो जाएंगे इन्फ्लुएंस हो जाएंगे नजीब अयूबी भाई की इस मिसाल से कि भाई जो छह बार फेल हुआ उसको प्रिंसिपल बना दो तो अगर छह बार फेल होने वाले को प्रिंसिपल बनाएंगे नजीब भाई तो जो सियासी पार्टी छह इलेक्शन में फेल हो जाए तो फिर उसका प्राइम मिनिस्टर बना दे आप तो फिर उसका प्राइम मिनिस्टर बना देना चाहिए अगर ऐसा है तो

Uh, देखिए दो नुख्ते रह इम्पोर्टेंट है एक तो आपको भी कुछ कमिटमेंट करना चाहिए कि आप में से कितने लोग नौ पार्टियां बनाए दो पार्टियां बनाए ये सिर्फ शुभल नहीं होना चाहिए आगे जाके सीरियसनेस हो और देखिए हमने भी अपने करियर को छोड़ दी आई वॉज वन ऑफ दी ट्वेंटी बेस्ट स्टूडेंट्स इन माई कॉलेज बट आई गेव अप ऑन माई मेडिसिन प्लास्टिक सर्जरी जो डॉमिनेट कर रही है जो मारूसी सियासत है बढ़ेरेदार सरमादारबाईली खानी सरदार और जो है वो मौरूसी सियासत करने वाले पांच हजार से पच्चीस हजार खानदान चाहे फौज में हो चाहे सियासत में हो चाहे ब्यूरोक्रेसी में हो वो मेरी और आपकी तकदीर का और आम पाकिस्तानी की तकदीर का फैसला करें सो वेर विल द गैप ऑफ द मिडिल क्लास विल बी कराची कराची हैज़ टू टू कन्विंस लाहौर सोशल मीडिया इस काम में लाए इलेक्शन से पहले प्रेशर डाले पार्टियों पर कि वो ज्यादा ज्यादा यूथ को आगे लाए पार्टी के स्ट्रक्चर में भी बेटियों को आगे लाएं खातन को आगे लाएं माइनॉरिटी को आगे लाएं ये चीजें प्रेशर ग्रुप बना के अगर डायरेक्ट नहीं भी आना चाहते तो एक प्रेशर रखें ताकि ये जो गैप है ये फेल हो कराची हैज टू एंड हैज टू टेक द क्योंकि मिडिल क्लास जो रजा भाई ने खुद कहा कि हम स्टूडेंट थे एंड इट इज द ओनली पार्टी दैट इमर्ज फ्रॉम दी फ्रॉम यूथ एंड स्टूडेंट पार्टी वी गेव बर्थ टू आवर पेरेंट्स इट वाज़ नॉट अ पेरेंट पार्टी दैट गेव बर्थ टू अस टू अ स्टूडेंट पार्टी सो दिस इज़ अनदर सो आर देयर अगर हम फेल हो जाते तो क्या हम हाथ पर हाथ रख के बैठ जाए मैं तो ये भी कह रहा हूं कि इसलाह करने के बाद अपनी गलतियों को रियलाइज करने के बाद बिखरे लोगों को जमा करने के बाद भी अगर आगे खुदा खासा तो क्या शुड बी एंड ऑफ वर्ल्ड या आप कहेंगे कि नहीं हम वैसी पार्टी बनाएंगे जो जामिया अलीगढ़ से कायदेजमदली जिना के साथ जब खड़ी हुई तो ये नामुमकिन पाकिस्तान पाकिस्तान बना यही अब ये जो रेडरलेस बोर्ड है ना नौ पार्टियां दो पार्टियां क्या ये इंस्टीट्यूशनलाइज होगी क्या ये लोग ऑर्गेनाइज होंगे क्या ये हमें चैलेंज करेंगे हमारी अल्पियों पर क्या एक अच्छी पार्टी मिडिल क्लास पार्टी पढ़े लिखो की पार्टी अर्बन सेंटर से आगे आएगी बीवी का प्रेशर होगा जो शादी कर लेंगे बच्चों का प्रेशर होगा आपकी इकोनॉमी आपकी मीषत का प्रेशर होगा आपके माँ बाप का प्रेशर होगा ये सीरियस काम है ये गुड्डे गुड़ियों का खेल नहीं है आपको पूरी जिंदगी लगानी होगी तब जाके हम देखे ना हमें क्रिटिसाइज कर ले आप सब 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 कि कि हम सब ने कि हम ने गलत मिलकर भी कोई कौमी एजेंडा आपको नहीं दे सके लेकिन अगर आज हमारी का वक्त है तो हमने ये बीड़ा उठाया कि हम यूथ को भी लाएंगे यूथ फोरम भी बनाएंगे पार्टी के कार्डर्स को भी लाएंगे बेटियों को बहनों को भी ज्यादा लाएंगे माइनॉरिटी को भी हम पार करेंगे और यूथ को लाके इलेक्शन में भी यूथ को मौका देंगे और आखिरी बात जो हम करेंगे वो ये है आखिरी बात हम जो करेंगे वो ये है कि नेशनल एजेंडा पे काम करें बस इसकी दो तीन मैं खदोखाद बता दू मेरी कि नेशनल एजेंडा एक ऐसा होना चाहिए कि डस एसेंशियली पाकिस्तान नीड टूडे फॉर द फर्स्ट सिक्सटी ईयर्स हम ट्रक की के विषय लगा गए कि मजबूत मरकज मजबूत पाकिस्तान की जमानत है बट इट प्रूव टू बी राइट

चेपिदी चेपिदी का शोरबा वियतनाम और फिर चाइना थोड़ा ऊपर ये सारे मुल्कों के तीस साल की जो इकोनॉमिक सक्सेस है इस बिकॉज ऑफ इट लाइज एट दी हार्ट ऑफ द चेंज इन दर पोलिटिकल सिस्टम रेवोल्यूशन ऑफ पावर अथॉरिटी एंड रिसोर्स टू दी ग्रास रूट एंड डिस्ट्रिक्ट फॉर एम्पावर लोकल गवर्नमेंट फॉर एम्पावर मेयर ऑफ दिटी फॉर एम्पावर खूब मजबूत जिले एंड सी द मैजिक ऑफ शंघाई एक्सपोर्ट मनीला कोलालमपुर आप आ, किसी भी ले तो तो ये तो पहला स्टूडेंट्स और यूथ को और बेटियों को आगे लाना सीरियस पॉलिटिक्स करना गलतियों से सीखना और दूसरा नेशनल एजेंडा एक नेशनल एजेंडा के लिए काम करे और उसमें सबसे टॉप पर होना चाहिए पचास हजार स्कूल Eight chief minister one chief minister cannot run 50,000 schools in the province of Sen. 50,000 schools cannot be managed by one minister for education in Sen. And the whole world, what the world is today, where the world is today, that we know. We also know how the world is where and what it is today. But unfortunately, we don't want to take the pain of answering the question how. How the world is where and what it is today.

तो एक सौ तीस मेयर भी इसी मुल्क के इलेक्टेड लोग हैं उन्हें भी डायरेक्ट पैसा उन्हें सूबों के वजीर आला का मोहताज नहीं होना चाहिए उन्हें वजीर

मेयर हो सकता है चीफ मिनिस्टर नहीं हो सकता इसी तरह सारे लोकल सब्जेक्ट्स तो ये हमने किया कि फाइनेंस भी मरकज से स्टेट आए उमूर भी स्टेट आए रिस्पॉन्सिबिलिटी भी आए अथॉरिटी भी आए और उसके साथ साथ प्रोटेक्शन भी आए मेम्बर्स खत्म कर अगर ये हो जाएगा तो अनएम्प्लॉयमेंट बेरोजगारी ये हो जाएगा तो आ, price hike, inflation, mehngai, or poverty elevation, they are all far-fetched dreams, how to alleviate poverty. you sab ho if you have a self-contained, autonomous, resourceful, self-sila, autonomous, khud-mukhtar, and effective, massive system of local government, this is the way forward, agar ispe chalenge, and if Karachi is able to get back, के फोर मास ट्रांसिट सर्कुलर ट्रेन से बसे नहीं चाहिए और ये सारी चीजें कराची चालीस अरब की कराची को मिलती है चार हजार अरब का टैक्स देता है person, कराची रुपीस अगर ये मिलेगा और उसमें ट्रेन और के फोर आई एम रेडी टू वर्क विदीबी भाई एंड रजा हरुण भाई कि हम सारी पार्टियां मिलकर मेगा प्रोजेक्ट्स को ओनरशिप दें चाहे वो पानी का हो निकासी आपका हो ट्रेन का हो तो वरना ये कहेंगे हमने करप्शन की मैं कहूंगा की टांगे कौमी एजेंडा है अर्बन डेवलपमेंट कमीशन की लेजिस्लेशन और एक यूथ की इन्वॉल्वमेंट अगर ये दो तीन चीजें हम करेंगे तो आगे बढ़ेंगे तीसरी चीज खलाई मखलूक को कैसे रोकेंगे बहुत जरूरी है इसका जिक्र सब करते हैं कि देखे ना आज जो पार्टियां कहती है कि फौज की मुदाखलत नहीं होनी चाहिए तो कल वो कहती थी कि नहीं हम और फौज एक पेज पर है हम और स्टैब्लिशमेंट एक पेज पर है तो अगर फौज इसका अगर फौज मुझे सपोर्ट करे तो फौज ठीक है स्टैब्लिशमेंट मुझे फैसिलिटेट करे तो ठीक है और मुझे फैसिलिटेट ना करे किसी और को करे तो गलत है तो ये सारी पॉलिटिकल पार्टियों को लोकल गवर्नमेंट की एम्पावरमेंट के साथ साथ इलेक्शन लड़ने से पहले मर्द बनके ये भी तय करना होगा कि भाई अगर इस इलेक्शन के बाद भी अगर ये डिसक्रेडिटेड हुआ इसकी क्रेडिबिलिटी ना हुई जैसा कि कहा गया कि पीटीआई के पी फेवर के सेंटीमेंट अगर है अगर ऐसा है और ये डिस्क तो छह माह के बाद ये टर्बुलेंस आ जाएगा और ये जो फ्लाइट है ये टर्मिनल शिकार होगी और कहीं से क्रैश तो फिर गड़बड़ हो जाएगी तो मैं पहले सोचे और सारी पार्टियां मिलकर तय करें कि इलेक्शन लड़ना भी है कि नहीं लड़ना अगर इलेक्शन लड़ने के बाद भी वही हालात पाकिस्तान होंगे वही स्टेटस को वही वेस्टेड इंटरेस्ट इं, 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 वही इंस्टीट्यूशंस की आपस में लड़ाइया पोलराइजेशन जिससे के जो हम अफोर्ड नहीं हमारी इकोनॉमी नहीं अगर ये हुआ तो इट विल बी गेट अनदर रेसिपी फॉर डिजास्टर फिर तो हम उसी तरफ कहीं ना जा रहे हैं अब सब लड़ रहे हैं हम भी लड़ रहे हैं लेकिन आगे हर शाख पे उल्लू बैठा है अंजामे गुलिस्तान क्या होगा आखिरी बात ये अगर दो चार चीजें कर ली जाए तो मुझे यकीन है कि चिराग देख कर मेरे मचल रही है कर मेरे मचल रही हवा कई दिनों से बहुत तेज चल रही हवा बना रहे थे जो किस्से मेरी तबाही के बना रहे थे जो किस्से मेरी तबाही के उन्हें कुछ खबर ही नहीं कि रुख बदल रही है